गुद मॉनिंग प्यारे बच्चों मेरी ककसातीन के जो प्यारे प्यारे बच्चे हैं आज हम इस कविता का आनंद लेते हैं आप जैसे ही बच्चे कुछ अपने बड़े लोगों के शिकायत कर रहे हैं उनसे नाराज हैं और ये जताने के कोशिश कर रहे हैं कि हमी को सब क्यो डौटते हैं, हम इसे सब क्यों कहते हैं, तो थोड़ा सा इसको इस अंदाज में उप बताते हैं, जो कवी है, वो बच्चों की भाओं को और साथ ही उनकी ब्यथाओं को पड़े मार में टंग से प्रसुत करते हैं, आईए जरा सुनें बच्चों, हम प्यारे बच्चों, आप को समझ में आ जाएगा, हम से सब कहते, हम से सब कहते, नहीं सूर्य से कहता कोई, दूब यहां पर मत फेलाओ, कोई नहीं, चांद से कहता, उठा चांदनी को ले जाओ, कोई नहीं, हवा से कहता, खबरदार जो अंदर आई, बादल से कब कोई, क्यूं जलधारा यहां बरसाई, क्यूं जलधारा यहां बरसाई, तो इस परकार, वो अपनी बातें, बताने के कोशिश करते हैं, और कभी उन भाओं को बड़े प्यारे ढंग से बताते हैं, कि बच्चा सूचता है, कि हमी को क्यों डांट परती है, हर बात पर हमको क्यों टोका जाता है, तो क्योंकि वो बहुत मासूम होते हैं, वो यह नहीं जानते क्या सही है, क्या गलत है, और उनको जो अच्छा लगता है, वो करना चाहते हैं, तो इस तरह से वो अपनी शिकाहतें दर्ज कराना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, कि हमारे भी इंपोटेंस है, हम भी बहुत महतुपोन हैं, हमें भी तो अपनी मन के करने दो, तो प्यारे पेरेंट्स, मैं ये भी कहना चाहूंगी, अपने प्यारे बच्चों के इमारियम से, कि कभी कबार उनके मन की भी सुन लिया करो उनकी बातें भी सुन लिया करो उनके दोस्त बन जाया करो और जब वो स्कूल से कराता है तो मिठी मिठी बातें उससे प्यार से मुस्कुरा के आज क्या क्या बातें हुई क्या क्या गपें हुई कि वो पढ़ाई की बातें ना करें अगर पढ़ाई की बातें करेंगे न तो उप जाता है स्कूल में टीचर कहते हैं कि आप क्या लेंट करके आए चलो बच्चो ये वाला लेसन निकालो चलो ये टॉफिक निकालो बट कोई ये निक कहता कि थोड़ी से प्यार से उससे उसकी मन की भी तो जान लें मन की बात वक्त आखिर उसके मन में है क्या उसके मन के भाव भी तो जाने हम तो इस तरह से ये कविता का सार है तो ये चूटी सी कविता और ये जो चन पंक्तिया है मैं आप लोगों तक पहुँचाने के कोशिश करें हूं, कि सारे पेरेंट इस मार्यम से अपने उजनने मने प्यार इस बच्चे को प्यार से सिखाएं, तो वो सब को सिख लेगा, तो मेरी क्लास थावड के बच्चे, सारे जितने भी मेरे प्यारे प्यारे बच्चे हैं, हम इसको ध्यान से पढ़ गुद दे